हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस YouTube चैनल गौरव टाइपिंग कंप्यूटर सेंटर शाहगंज प्रोफेसर कॉलोनी मुसल्लफपुर। आज आपको बताने जा रहे हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल जो आपको आगामी कुछ दिन पहले वैकेंसी जो दिया था। इसमें आपको फिजिकल स्टार्ट हो गया है। इसके बाद आपको एग्जाम लेगा रिटर्न। इसके बाद फिर आपको टाइपिंग टेस्ट लेगा। ये आपको वैकेंसी हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में आपको पूरा वैकेंसी जो दिया गया था हेड कांस्टेबल का 1283 सीट जो दिया गया है। इसमें से आपको डिफेंस में सीआरपीएफ था, बीएसएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी और इसमें बहुत सारा था, असम राइफल्स में था। एक टोटल पोस्ट मिलाकर 1283 पोस्ट दिया गया वैकेंसी। इसका देखिए अभी आपको फिजिकल चल रहा है। इसके आपको कुछ ही दिन में एग्जाम होगा। उसके बाद जब रिजल्ट देगा तो फिर टाइपिंग स्पीड लेगा। इसमें आपको टाइपिंग स्पीड जो लेता है 35 वर्ड पर मिनट। ये 35 वर्ड पर मिनट आपको जो टाइपिंग टेस्ट होता है, इसका आपको टाइपिंग टेस्ट लेने का अलग ही नियम है जो आप लोग बहुत सारे विद्यार्थी के नहीं जानते हैं। यहाँ आपको हम इस वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहेगा, पूरा हम आपको समझा देते हैं हेड कांस्टेबल टाइपिंग के बारे में। कैसे कैसे आपको टाइपिंग देना है, क्या एरर है, क्या एक्यूरेसी आपको वहां पे लेगा, कितना आपको वर्ड देगा, क्या फाउंट रहेगा, पेपर से लेगा या तो ऑनलाइन लेगा। इसके हम आपको सारा क्लियर आपको करने जा रहे हैं इस वीडियो में। आपको अंत तक बने रहेगा तो ध्यान देंगे। सबसे पहले हेड कांस्टेबल मिनिस्टर, इसमें आपको जो टाइपिंग जो टेस्ट होगा पेपर से टाइपिंग लेगा। जो आपको बहुत सारे एग्जाम में अभी टाइपिंग जो हो रहा है कंपटीशन में, वो आपको सिस्टम पे टाइपिंग के लिए देता है मैटर। लेकिन आपको इसमें हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में यहाँ आपको पेपर से टाइपिंग टेस्ट होगा। उस पेपर से आपको 350 वर्ड 35 वर्ड पर मिनट जो आपको पूरा मारना होगा। 35 का स्पीड से 350 वर्ड, तब आपको वहां क्वालिफाई कर पाइएगा। लेकिन यहाँ से आपको एरर 5% देता है। कहने का मतलब हुआ है 5% इसका एरर माफ करने का अलग नियम होता है। ध्यान देंगे सबसे पहले इस पे। यहाँ जो होता है एरर जो छाड़ता है, जैसे कि आपको 350 बार आप पूरा टाइप किया, समझ गए, तो 5% आपको एरर जो दे रहा, 17 गलती हो गया। 350 वर्ड का 5%, 17 गलती माफ हुआ। यदि आपको एक गलती ज्यादा हो गया, मान ले कि आपको 18 गलती हो गया, तो 17 से आपको एक गलती आगे बढ़ गया, तो वहां पे क्या करता है, इसका बहुत बड़ा फंडा है नेगेटिव हटाने का। इसलिए बहुत सारे विद्यार्थी टाइपिंग में आके छट जाते हैं, टाइपिंग में छट जाते हैं। यहाँ पे एक जो गलती आपका बढ़ गया तो आपको वहां पे 10 वर्ड आपका सही जो टाइपिंग किया है वो आपको कट हो जाएगा। इसलिए आपको वहां पे स्पीड कम गया, एरर आपको बढ़ जाएगा। यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा। सबसे पहले एक वर्ड आपको भारी पड़ जाएगा और एक वर्ड आपको एरर बढ़ने से आपको 10 वर्ड सही कटेगा। आप सोच लीजिए, मान लिया कि आप टाइप कर दिए 400 वर्ड, आप 400 वर्ड टाइप कर दिए, अब 22 गलती मार दिए, छट जाएगा, कंफर्म है। क्योंकि आपको 50 वर्ड आपका जो बढ़ रहा है, आपका यहाँ पे एरर गलती बढ़ जा रहा है ना, 7-8 गलती मार दिए। बताइए, यहाँ तो यही कारण है कि हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में बहुत सारे विद्यार्थी टाइपिंग में जाकर छट जाते हैं। ये सबसे पहले ध्यान देना होगा। यहाँ आपको बैक स्पेस भी काम नहीं करता है। बहुत सारे एग्जाम में आपको रहता भी है बैक स्पेस, लेकिन आपको हेड कांस्टेबल मिनिस्टर में या आपको यहाँ पर पूरे कंप्लीट रूप से बैक स्पेस बंद रहेगा। तो बैक स्पेस जैसे ही बंद होगा तो आपको बहुत सावधानी से आपको टाइपिंग टेस्ट मारना होगा। वहां पे आपको एरर भी देखना है और आपको एक्यूरेसी भी बना के चलना है और पूरा मैटर भी आपको कंप्लीट करना है। समझ गए? तो यहाँ पे सबसे पहले अब आज से आप लोग टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस करना ही नहीं, आप लोग चेंज कर दिए। आप लोग टाइपिंग जो कर रहे हैं ऑनलाइन मार रहे हैं। ऑनलाइन मारने से आपको कहीं कोई फायदा नहीं होने वाला है, समझ गया ना। कहीं भी कीजिए टाइपिंग टेस्ट, हेड कांस्टेबल मिनिस्टर स्पेशल है। यदि इस बार वर्दी आप लेना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले टाइपिंग जो करते हैं वो अपना पैटर्न सबसे पहले चेंज कर लें। वहां से आपको पेपर से टाइपिंग टेस्ट मारें, तब आपका इस बार वर्दी फाइनल होगा। आपको इस बार
2025 में ये वर्दी आपको पहना के छोड़ेगा, हेड कांस्टेबल मिनिस्टर। ये आपको बहुत पूरा फास्ट तरीके से आपको इसमें से अप्रैल और मई पूरा फिजिकल है। इसके बाद आपको एग्जाम लेगा, उसका जो प्रोसेस है एग्जाम का शेड्यूल जो जारी किया है वो एग्जाम रिटर्न लेगा, उसके बाद फिर उसका रिजल्ट जारी करेगा, फिर आपको वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा। तो टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारे विद्यार्थी छट जाते हैं, तो हम बताएंगे आपको यहाँ से जितना जल्दी आप टाइपिंग टेस्ट ज्वाइन कीजिए, क्योंकि इसमें आपको टाइपिंग टेस्ट का नियम ही अलग है, समझ गए ना। तो आप लोग इस वीडियो को आप लोग देखे होंगे तो कैसा लगा, क्या प्रॉब्लम, यदि किसी को कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा मैसेज, हम वहां से आपको आंसर रिप्लाई दे देंगे।